हेलो एवरीवन, वेलकम टू क्विक फिक्स। तो यार मेरे पास बहुत से बंदों का कमेंट आ रहा है कि भाई रूटर पे लाइव स्ट्रीम करते टाइम जो हमारा गेम साउंड है वो स्ट्रीम पे नहीं जा रहा है, तो इसको किस तरीके से फिगर आउट किया जाए। तो इसके लिए हमें स्ट्रीम वाले पेज पे चले जाना है। स्ट्रीम सेटिंग्स में जाके प्राइवेसी सेटिंग्स के अंदर हमारे पास एक ऑप्शन होता है माइक का। बाई डिफ़ॉल्ट ये ऑप्शन हमारा ऑफ रहता है, तो हमें इस ऑप्शन को परमानेंटली ऑन रखना है। अगर आप ये ऑप्शन ऑफ कर दोगे तो आपका जो गेम साउंड है वो स्ट्रीम पे नहीं जाएगा। तो नेक्स्ट टाइम जब भी आप स्ट्रीम करोगे तो इस ऑप्शन को इनेबल रखना, तो आपका गेम साउंड स्ट्रीम पे डेफिनेटली जाएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।